بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم, میں ہوں انیکا نثار. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام باخبر. صبح ایک بار پھر آپ کی صبح کو باخبر بنانے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہیں ناظرین. سب سے پہلے تو ہمارے ناظرین کو بھی مبارکباد, کیونکہ 92 نیوز کا نیوز پیپر آ چکا ہے. یہ اخبار جو ہے اس کا ایک تو موٹو ہی یہ ہے کہ ہم خبر کو چھپاتے نہیں ہیں, چھاپتے ہیں. تو اب تمام کی تمام وہ خبریں جو کہ اکثر اوقات چھپائی جاتی تھی اب وہ سامنے آ جائیں گی. اس لیے 92 نیوز کی فیملی اب ایک طرح سے بڑھ گئی ہے اور آپ تک رسائی اور زیادہ آسان ہو گئی ہے. اس حوالے سے سب سے پہلے بات کریں گے اور اس کے بعد پھر دو ایسی ایکسکلوسیو خبریں جو میرے ہی پینل کی طرف سے اس اخبار میں بھی گئی, ان کی بھی بات کریں گے اور وہ خبریں کیا ہیں اس حوالے سے بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے میں اپنے پینل کا تعارف کرواؤں گی. میرے ساتھ موجود ہیں راؤ خالد صاحب, ایڈیٹر ہیں روزنامہ 92 نیوز کے, بہت شکریہ راؤ صاحب آپ نے جوائن کیا. سہیل اقبال بھٹی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, بہت شکریہ سہیل صاحب آپ نے بھی جوائن کیا. سب سے پہلے تو بات کرتے ہیں ذرا اخبار کے حوالے سے. راؤ صاحب بڑی لال ٹائی لگا کر آئے, خوشیاں ہی خوشیاں, اور آپ کی اور سہیل صاحب کی اسٹوری بھی پرنٹ ہوئی ہے ایکسکلوسیو. کیا سمجھتے ہیں یہ ایک اگلا قدم ہے 92 نیوز کا؟ بالکل, آج ٹی وی کو شروع ہوئے 2 سال 2 مہینے اور 2 دن ہو گئے ہیں, تو اس موقع پہ اخبار کی لانچنگ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک صحافت کے افق پہ جو نیا ستارہ جگمگانے کو جا رہا ہے, انشاءاللہ تعالی یہ بڑی روشنی پھیلائے گا. اور اعتبار اور سچ کی جو ہم بات کرتے ہیں ٹی وی کے حوالے سے بھی اور اخبار میں بھی, اب ہم بالکل کوئی خبر واقعی نہیں چھپے گی. اور آج کا اخبار جب آپ دیکھیں گے خبروں سے بھرپور ہوگا, اور اس میں کوشش ہماری یہ ہے جو ایک موٹو کے طور پہ ہم لے کے چل رہے ہیں کہ خبریں دی جائیں. بیانات اخباروں میں بہت چھپتے ہیں, صبح و شام آپ سنتے بھی ہیں ٹی وی پہ بھی, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو علم ہو, خبر ہو. اخبار کا طریقہ ہی یہی ہے کہ اس کا کام ہے خبر پہنچانا لوگوں تک, تو وہ اس سلسلے میں ہم کوشش کریں. اس کے لیے ساری ٹیم خاص طور پہ مبارکباد کی مستحق ہے اخبار کی, اور جو سپورٹ ٹیم ہے پوری اوپر سے لے کے نیچے تک, کہ اتنے تھوڑے عرصے میں ہم نے پورا اس کو ٹیم کی بلڈنگ, پورا نیٹورک اسٹیبلش کرنا, پھر اس کے بعد لانچنگ اس کی بھرپور طریقے سے وہ آج ہو گئی ہے ماشاءاللہ. اور میں بھی سب کو مبارکباد دینا چاہوں گا, خود مجھے بھی مبارک کیونکہ آئی ایم پارٹ آف دس ٹیم, اور بہت اچھی اور ایکسکلوسیو اسٹوریز پڑھنے کو ملیں گی. آج بھی بہت ہی بھرپور قسم کی خبریں ہیں اس میں, پڑھیں گے جب قارئین تو ان کو یقیناً فرق محسوس ہوگا. ڈیفینیٹلی, جب مینجمنٹ کی سپورٹ سہیل صاحب اور مینجمنٹ کی ویژن, یہ دونوں چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. یعنی ایک اخبار تک پہنچنا اور چینل بنانے لگا, اس کو 2 سال کے اندر اتنی کامیابی تک پہنچا دینا کہ وہ گھر گھر میں دیکھا جا رہا ہے, اس کے بعد اخبار آنا. اور پہلے ہی دن ہم لوگ ابھی مناظر دیکھ رہے تھے کہ کس طریقے سے لوگ اخبار لینے کے لیے تگودو کر رہے تھے. وہ تمام چیزیں آسان نہیں ہوتی, اس کے لیے ویژن کی ضرورت ہوتی ہے. انیکا, ویژن کی بھی ضرورت ہوتی ہے, اور پھر دن رات انتھک محنت اور کوششیں بھی اس کے پیچھے کار فرما ہوتی ہے. ہم نے دیکھا کہ انتہائی کم عرصے کے اندر 92 ایچ ڈی پلس نے جس طرح لوگوں کے دلوں میں جگہ بنائی, اور جس طریقے سے اس نے مستند خبریں دیں, اور جس طریقے سے بے لاگ تبصرے اور تجزیے وہاں پر ہمیں دیکھنے کے ملے 92 کی اسکرین کے اوپر, یہی وجہ تھی کہ لوگوں کے دلوں میں 92 ٹی وی نے جگہ بنائی. اور اس کے بعد اتنے کم عرصے کے اندر کہ 2 سال 2 ماہ کے عرصے کے بعد آپ نے اتنے بڑے پیمانے کے اوپر ایک اتنا منفرد قسم کا آپ نے نیوز پیپر بھی لانچ کر دیا. اور جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے, راؤ صاحب تو بہت پرانے آدمی ہیں, گزشتہ 16-17 سال کے دوران میرا نہیں خیال کہ جتنے بھی نیوز پیپر مارکیٹ میں آئے ہیں, بڑے بڑے گروپس, بڑے بڑے نام سامنے آئے جو اس طرح کے نیوز پیپر جنہوں نے شروع کیے, لیکن ایسا موقع نہیں آیا, اور ماضی میں بھی شاید ایسا نہیں ہوگا کہ پاکستان کے اتنے بڑے نام لکھنے والے کالم نگار, اتنے بڑے بڑے نام ہیں جو پہلے دن سے ہی جب اخبار چھپنا شروع ہوا تو وہ اس نیوز پیپر کا حصہ بن چکی ہوں. تو یہ 92 نیوز پیپر کی جو اس کی انفرادیت اور اس کے جو کریڈیبلٹی کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ جتنے بڑے پاکستان لیول کے اوپر مستند نام تھے انہوں نے اس نیوز پیپر کے اجراء سے پہلے ہی اس کو جوائن کیا اور اس کے اندر لکھ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر اور بہت سی نئی چیزیں متعارف کرائی گئیں, جیسے تصویر کے ساتھ ایکسکلوسیو خبر کو پرنٹ کرنا, اور اس کے ساتھ نیوز پیپر میں یہ اچھا ٹرینڈ ہے ورکرز کے لیے بھی, اور اس کے ساتھ ڈائجسٹ کا پیج اس میں شامل کیا گیا ہے جو کہ ریڈرز کے لیے زبردست ان کو پڑھنے کے لیے ان کے پاس ایک اپورچونٹی ہوگی. ذرا آپ دونوں کی خبر کی طرف بھی آتے ہیں, وہ ایکسکلوسیو خبروں کی بات بھی کرتے ہیں, ذرا مائزہ حمید صاحبہ کی طرف آتے ہیں. ناظرین, پی ایم ایل این کی بڑی جانی مانی شخصیت ہیں, ایم این اے کے مسئلے کے اندر بھی ہم لوگوں کو نظر آئے سامنے, لیکن ان کے شوہر کے حوالے سے ایک ایکسکلوسیو خبر, راؤ صاحب آپ کی خبر ہے, کیا ہے یہ مسئلہ کے بارے میں تو کبھی اس طرح کی بات؟ یہ بہت ابھی میں جب اس سٹوری پہ کام کر رہا تھا تو ابھی ہم سیریز آف ڈسکلوئرز آئے گا
ये तो सिर्फ एक इशू है और ये भी बहुत बड़ा इशू है कि इनके शौहर ताल्लुक रखते हैं बहावल नगर की तहसील है चिश्तियाँ उस इलाके से, तो वहाँ पे जो पौंड एरिया होता है, जो भी हेडवर्क्स होते हैं उनके साथ एक पौंड एरिया होता है जो बेसिकली आप कह लें कि उसका जो रिजर्वायर है उसका एक एक्सटेंशन होती है जहाँ पे पानी स्टोरेज होती है उसकी, तो वो किसी को अलॉट नहीं हो सकता। ये 1929 में एक्वायर किया गया था, 96 मुरब्बा ज़मीन तकरीबन वहाँ पे एक्वायर की गई थी गवर्नमेंट की तरफ से, उस तो वो स्टोरेज के लिए यूज़ हो रहा था। कोई 2010-11 में वहाँ पे ये पहले एक अफवाह उड़ाई गई कि यहाँ डकैत और चोर छुपते हैं और ये डकैतियाँ करके यहाँ पे आके बैठते हैं और सारा इसको खाली कराया जाए, उसको पहले साफ़ किया गया उस इलाके को क्योंकि वहाँ पे वो जंगली जड़ी बूटियाँ और सरकंडे वगैरह होते हैं बहुत ज़्यादा, साफ़ करके लेवल करके उसके बाद 2011 में ये मायज़ा हमीद साहिबा के जो शौहर हैं मोहम्मद उमर अरशद, उन्होंने उनके एक अजीज़ थे जो DC उस वक्त बहावल नगर लगे हुए थे, उनकी मिली भगत से 8 मुरब्बे ज़मीन वहाँ पे अलॉट करवा ली। सही। वो कह रहे खरीदी है, वो अलॉट हुई उनको वहाँ पे। उसके बाद उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता बाकी जो 8 मुरब्बे और ज़मीन थी उस पर भी कब्ज़ा कर लिया। तो जो बेसिकली खातून थी जिनकी फैमिली ने ये जब एक्वायर हुई थी उनकी ज़मीन थी ये ओरिजिनली विरासती तौर पे, तो उनको जब पता चला कि ये हमने तो दे दी थी ज़मीन तो ये किस तरह से एक्वायर उनकी, उन्होंने हाई कोर्ट से स्टे लिया। वो तकरीबन अभी 20-22 मुरब्बे कब्जा हुई थी रुकी। उसमें सबसे मजेदार पहलू ये जो तहसीलदार साहब थे वहाँ पे, उन्होंने कहा उनको ब्लैकमेल किया और उसके बाद उन्होंने भी अपने नाम कुछ ज़मीन अलाट कर ली। फिर एक पटवारी था उसने भी अपने नाम ज़मीन वहाँ पे अलाट कर ली। अब वहाँ पे काश्तकारी हो रही है बाकायदा, बड़े ज़ोर शोर से काम जारी है। एक शहरी ने कोई जुलाई 2016 में दरख्वास्त दी चीफ मिनिस्टर पंजाब को कि जिस तरह से ये जुल्म हो रहा है, पौंड एरिया है, पहले पानी की किल्लत है और उसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी कम होगी उससे और ज़्यादा मसाइल पैदा होंगे। तो उस पर फिर पंजाब गवर्नमेंट ने, मेरा ख्याल है उनकी अपनी MN है, बड़ी सरगर्म MN है मायज़ा हमीद, उनके शौहर के ख़िलाफ़ उन्होंने तहकीकात का हुक्म दिया। जब तहकीकात शुरू हुई तो नीचे से लेके ऊपर तक सारे महकमे उस वक्त पहले तो खामोश थे, फिर अचानक सब ने कहा हाँ जी बिल्कुल गलत हो गया, ये बहुत ज्यादती होगी इस तरह से। फाइनली नैब में केस अब पहुंच चुका है, ये नैब भी इस पर तहकीकात कर रही है। मेरी नैब के कुछ लोगों से बात हुई जो इस इशू से वाकिफ थे, उन्होंने कहा कि हम बुनियादी तौर पर जो निजकारी कमीशन है पंजाब का, उसने क्योंकि ये प्रोसेस किया था शुरू, हम उसके खिलाफ तहकीकात कर रहे हैं, हम सरकारी इदारे के खिलाफ कर सकते हैं। अगर उसमें कोई सिविलियन पाया जाता है इस तरह से मुलव्वत तो हम उसको भी इसमें लाजमी तौर पे लेके आएंगे। मेरी इत्तला ये है कि जो डैब की तहकीकात तो अभी 2-3 हफ्ते उसको लगेंगे फाइनल शेप में। सही। पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से कोई डायरेक्टिव गया है जो मेरी कल तक की इत्तला थी, आज मैं कंफर्म करूंगा उसको कि वहाँ थाने को कहा गया, बख्शन खान थाना लगता है बुनियादी तौर पर, कि ये पर्चा दर्ज किया जाए, इसका मुकदमा दर्ज किया जाए बाकायदा तौर पर। और मायज़ा हमीद ने बड़ी कोशिश की इस दौरान अपना सियासी असर रसूख इस्तेमाल करने की, प्राइम मिनिस्टर हाउस से खास तौर पे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की गई, लेकिन ये मैं कहता हूँ कि एक बड़ी खुशायन बात है कि वो इन्फ्लुएंस काम नहीं किया और अब ये केस आगे की तरफ बढ़ रहा है। और जैसे मैंने कहा आइंदा दिनों में बताएंगे कि और क्या क्या कुछ है, फैसलाबाद में क्या हो रहा है, रहीम यार खान में क्या हो रहा है, इस सारे सिलसिले में किस तरह से ये अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल कर रही है। डेफिनेटली इस बारे में और भी फर्दर भी बात करेंगे, लेकिन सोहेल साहब ये तो एक तरह से खुशाइन बात हुई कि एटलीस्ट हम इस बात पर थोड़ा बहुत इत्मीनान कर सकते हैं कि बहुत सारी चीजों में अगर हमारे इदारे काम नहीं कर रहे तो बहुत सारे केसेस में इदारे काम कर भी रहे हैं बावजूद इसके कि उनके ऊपर प्रेशर है, उनके ऊपर जो है वो दबाव डालने की कोशिश की जा रही है। अनिका ये बात खुश आयंद होने के साथ मेरे लिए थोड़ी परेशान कुन भी है, इसलिए कि अब क्योंकि जब राव साहब ने ये बताया कि मामला नैब को भिजवा दिया गया तो मैं थोड़ा परेशान जरूर हुआ हूँ कि अब नैब के स्पुर्द हो गया और जो नैब का तरीके रिकार है ये ना हो कि उनके मायज़ा हमीद साहिबा के हस्बैंड को क्लीन चिट दे के मामला ही ठप कर दिया जाए। अगर नैब ने क्लीन चिट दे दी तो फिर पंजाब हुकूमत की वो हुक्म के जिसके तहत कहा गया कि FIR का अंदराज किया जाए फिर वो भी बेसूद हो जाएगा। तहम दूसरी बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जब मैं राव साहब की ये खबर में News 92 न्यूज़पेपर में पढ़ रहा था और अब तफसीलात राव साहब से सुन रहा था तो मेरे लिए बड़ी हैरानी की बात थी कि मायज़ा हमीद साहिबा वो रुकने कौमी असम्बली हैं जो मुस्लिम लीग नून की उस टीम का हिस्सा हैं जो पनामा लीग केस फैसले में और शरीफ खानदान करप्शन में मुलविस नहीं है, उनका दामन बिल्कुल साफ है, उस कोर टीम का हिस्सा है जो आए रोज जब पनामा लीग केस के फैसले की समाप्त होती थी या कोई भी और मौका हो तो ये ना सिर्फ बढ़ चढ़ कर बयान भी देती थी करप्शन के खिलाफ और इस बात की यकीन दहानी कराते हुए थकती नहीं थी कि शरीफ खानदान उनके उनके जो जो लीडरान हैं वो करप्शन में बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं है। अगर उनके ऊपर एक पाई भी इस करप्शन किसी उन्होंने की हो तो कोई साबित करके दिखाए। अब एक पाई तो एक तरफ रह गई लेकिन यहां पर पता चल रहा है कि 1587 कनाल
अराजी है और ये खैबर पख्तूनख्वा ये सिंध हुकूमत की जानिब से कोई एफ आई आर या तहकीकात का हुक्म नहीं दिया गया। मुस्लिम लीग नून की पंजाब में हुकूमत की जानिब से ही ये हुक्म दिया गया कि कार्रवाई होनी चाहिए, तो इसका मतलब है कि ये करप्शन का केस एस्टेब्लिश हो गया है। अब देखना ये होगा कि आज वज़ीर आज़म पंजाब शहबाज शरीफ साहब इसको मंतकी अंजाम तक मेरिट पर पहुंचाते हैं और जो उनके खामद है जो इस करप्शन में मुलव्विस है उनके खिलाफ किस हद तक कार्रवाई होती है। लेकिन ये हाल है जो करप्शन के खिलाफ जो मुहिम को मुहिम चलाते हैं और ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि उनकी जमात उनका कोई लीडर करप्शन मुलव्विस नहीं है, नीचे अरकान का ये हालत है। उनके मुहिम की आपको समझ आ जानी चाहिए ना वो क्यों चला रही थी करप्शन, जिस तरह खुद पाक साफ ऐसी तरह से मियां साहब को भी समझते हैं। लेकिन इतनी जरूरी चीज है कि अगर ये कहा जा रहा है, सुना ये था कि जो पैनमा के हवाले से डिफेंड करेगा उसको डेफिनेटली नवाजा जाएगा, या नवाजा नहीं जाएगा तो एटलीस्ट उसको सेफ जो है प्लेस दी जाएगी। लेकिन अगर मायजा हमीद साहिबा के हवाले से ये चीज सामने आ गई है तो आने वाले टाइम से देखना ये है कि और किस किस की कौन कौन सी कहानियां खुलकर सामने आती हैं। और पंजाब हुकूमत के हवाले से अगर ये चीज़ है तो फिर सवाल ये भी पैदा होता है क्या पैनमा केस और पंजाब हुकूमत दो सेपरेट चीज़ें कंसिडर की जा सकती हैं या नहीं। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे और बात करेंगे, हुकूमतों की बात कर रहे हैं तो जरा पिछली हुकूमत के बारे में बात करते हैं। पीपल्स पार्टी के दौर में बड़े बड़े स्कैंडल्स आए, बहुत बातें होती हैं, लेकिन अब एक और चीज़ सामने आई है जिससे इस बात को तस्दीक किया जा सकता है सोहेल साहब के थोड़े से पैसों के एवज पाकिस्तान का पाकिस्तानियों का डाटा बेचा जा सकता है, ये हुकूमतों में होता है कैसे? अनिका गुज़श्ता हफ्ते में एक स्टोरी की थी कि पाकिस्तान पीस कलेक्टिव की सरबराह ने इस्तीफा दे दिया है, उन्हें कुछ इख्तलाफात का सामना था, उनके कुछ तहफ़ुज़ात थे, ये हमने खबर की थी। उस खबर करने के बाद जब उसको मैंने फर्दर इन्वेस्टिगेट किया कि ये पाकिस्तान पीस कलेक्टिव जो प्रोजेक्ट है यहाँ पर हो क्या रहा है और उनके इस्तीफे की कुछ वजूहात तो उन्होंने अपने इस्तीफे में दर्ज कर दी थी और पसे पर्दा और क्या चीजें हैं, जब इसको मैंने इन्वेस्टिगेट किया और बड़ी कोशिश की तो पता चला कि इस मनसूबे को बड़े ही खुफिया तरीके से चलाया जा रहा है। और बिलाखिर हम उस सोर्स तक पहुंच गए जिसने हमें ये जो मुआहदा हुआ है बरतानिया के साथ पाकिस्तान पीस कलेक्टिव का, जिसका मकसद ये कि पाकिस्तान से शिद्दत पसंदी और दहशतगर्दी का खात्मा किया जाए, स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन के तहत अबलाग के तहत लोगों को शऊर आगाही फराहम करते हुए, जब उसके मैंने मुआहदे की कापी हासिल की और वो समरी हासिल की जो गिलानी काबीना से जो मंजूर करवाई गई थी, तो ये मैं सुनकर हैरान हो गया। बहुत परेशानी की बात थी कि किस तरीके के साथ बरतानिया ने वजारत इत्तला'आत और नशरियात को 2011 में इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान की न सिर्फ जहादी तंजीमों और उसके साथ साथ दीगर ऐसी हसास मालूमात तक रसाई हासिल कर ली, शायद वैसे वो किसी भी एनजीओ के लिए नामुमकिन था। हुआ ये कि 2010 में एक स्ट्रेटेजिक वर्किंग ग्रुप बना, उनके साथ बातचीत शुरू हुई और बरतानिया ने पाकिस्तान को यह सजेशन दी कि दहशतगर्दी के जो रूट काजेज हैं उनको खत्म करने के लिए इफेक्टिव कम्युनिकेशन बहुत जरूरी है, आप एक प्रोजेक्ट शुरू कीजिए, हम आपको माली इमदाद भी फराहम करेंगे और आप इसको लॉन्च कीजिए, बरतानवी पाकिस्तान में बरतानवी हाई कमिश्नर आपका पार्टनर होगा, इमदाद कितनी होगी। जब मैंने ये मुआहदा हासिल किया तो पता चला कि पहले साल जो इमदाद दी गई वो सिर्फ 3,98,00,000 रुपए थी। इस इमदाद के वजह हमने बरतानियों को अपना पार्टनर बनाया, इस मुआहदे पहले समरी गई वफाकी काबीना में, वफाकी काबीना में जब समरी पेश की गई तो पता चला कि वजारत खारजा इस मुआहदे की सपोर्ट नहीं कर रही, चूंकि इस मनसूबे के तहत इस मुआहदे के बाद बरतानवी हाई कमीशन को और बरतानिया को पाकिस्तान के मुल्क भर में मुख्तलिफ तंजीमों और उनसे पाकिस्तानी लोगों से मुतलिक ऐसा डाटा कलेक्ट होना था जिसकी पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियां इजाजत देने को तैयार नहीं थी। वफाकी काबीना में पेश की गई समरी वजारत दाखिला की फुली बैकिंग थी, वजारत खारजा की मुखालफत के बावजूद गिलानी सरकार ने इसकी मंजूरी दी। उसके बाद बरतानिया के साथ एक मुआहदा हुआ जिसके ऊपर पाकिस्तान के सेक्रेटरी वजारत इत्तला'आत और नशरियात के साबिक सेक्रेटरी तैमूर अजम उस्मान ने दस्तखत किए और बरतानवी हाई कमिश्नर एडम थॉम्सन ने दस्तखत किए, काम शुरू हो गया। काम शुरू होने के बाद कहा गया कि इसको बड़ा खुफिया तरीके से काम करने वजारत इत्तला'आत और नशरियात के माते एक प्रोजेक्ट कायम किया गया पाकिस्तान पीस कलेक्टिव, लेकिन आगे उसको बरतानिया चूंकि साहब इस मामले को लीड कर रहा था, सजेशन ये दी गई कि आप मजीद कुछ कंपनियों का इंतखाब करें जो ग्राउंड पर जाकर आजाद कश्मीर समेत चारों सूबों में रिसर्च करें, कुछ डाटा कलेक्ट करें। दो कंपनियों का इंतखाब किया गया जिसमें एक एमआरबी कंपनी थी, एक आईपोर्ट कंपनी थी, दोनों ब्रिटिश साइड की कंपनी थी और ये बरतानवी हाई कमीशन के साथ बहुत क्लोज और डायरेक्टली काम करती है। इनको एनओसी मिल गया, इन्होंने फिर ग्राउंड पे जाके वो काम किए जिसकी इतला जिसकी मालूमात वजारत इत्तला'आत और नशरियात मुस्लिम लीग नून की हुकूमत भी शेयर करने को तैयार नहीं कि बहुत हसास काम किए गए। जब ये फील्ड में पहुंची ये दोनों तंजीमें दोनों जो ऑर्गेनाइजेशन
इन्होंने जो मुआहिदा था, जो क्वेश्चनेयर था, उसके मुताबिक उसके बरक्स कुछ और एक्टिविटीज शुरू कर दी, कुछ और ऐसी हसास मालूमात इकट्ठे करने की कोशिश की, जिसके नतीजे में इंटेलिजेंस एजेंसियों ने वहां की हुकूमत को आगाह किया कि गलत काम हो रहा है। और मुल्तान से एक लेटर आया सीपीओ मुल्तान का, उन्होंने कहा कि जिस तर्ज के ऊपर मालूमात इकट्ठी की गई और मजीद इकट्ठी करने की कोशिश की जा रही है, यही पैटर्न फॉलो किया गया था उसामा बिन लादन के खिलाफ एबटाबाद में ऑपरेशन करने से कबल, तो इनको रोकिए। बिल आखिर अब हुआ यह कि वजार मौजूदा मुस्लिम नून की हुकूमत ने, अब दो रिसर्च हो चुकी हैं, उसका सारा डाटा बरतानिया के साथ शेयर हो चुका है, शिद्दत पसंदी और दहशतगर्दी का खात्मा करने के लिए डाटे की पाकिस्तान को जरूरत है, हमारे इदारों को जरूरत है, लेकिन डाटा बरतानिया को शेयर कर देंगे। और अब नून लीग की हुकूमत ने इस मनसूबे के ऊपर काम रोक दिया। चलिए, अच्छा राव साहब, पहले वो मेमोगेट स्कैंडल, हुसैन हकानी साहब वाला, पीपल्स पार्टी का दौर, बहुत सारे ऐसे अमरीकियों को वीजा दिया गया जिसकी शायद इंटेलिजेंस इजाजत ना देती, उसके बाद ये वाकया, ये मामला, 4 करोड़ पे कौन सी बड़ी अमाउंट है, ये तो शायद हमारे यहाँ सरकारी गाड़ियों के ऊपर थोड़ा बहुत खर्चा, थोड़ी बहुत रिपेयर पे लग जाया करता है। इस अमाउंट के लिए आपने वो डाटा बेच दिया जो कि पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के हवाले से इंतहाई अहमियत का हामिल है, ये कहाँ की अक्लमंदी हुई? ये बदकिस्मती है कि हम वो जब 9/11 हुआ तो कहते एक टेलीफोन कॉल पे हमने सरेंडर कर दिया और फौरी तौर पे हम सब कुछ करने को तैयार हो गए। यहाँ तो फिर भी कुछ पैसे थे, उस वक्त तो पैसों की शायद ऑफर नहीं होगी, सिर्फ फोन ही था। ये पुराना सिलसिला चल रहा है, बड़ा सही मेंशन किया भट्टी साहब ने कि डॉक्टर शकील अफरीदी का बड़ा टिपिकल केस हमारे सामने है, फिर सेव द चिल्ड्रन जो तंजीम थी जिसकी वजह से इंटरनेशनल जितनी भी नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन थी उनका दोबारा से सारा लेजिस्लेशन हुई है, चौरी निसार ने बड़ा स्ट्रिक्ट उस पर एक्शन लिया। तो ये अभी भी कुछ अर्सा पहले भी कोई इस किस्म की एनजीओज, ये मुझे पता चला कि आज़ाद कश्मीर में अमन अज़हरी को ढूंढती फिर रही हैं, वो किसी गांव में कि जी वहाँ पे पता क्या हो गया। हमने पिछले दिनों डिस्कस किया था ट्रांसजेंडर के हवाले से, डाटा मांगा गया था नादरा से, उन्होंने कहा था बड़ा खुफिया है और हमें प्रोटेक्शन अंडर इंफॉर्मेशन एक्ट तो हम नहीं देना चाहते। उस दिन भी हमने जिक्र किया था कि ये हम जब हमने डाटा देना होता है तो हम पता नहीं क्या क्या कुछ दे देते हैं, हम कोई सीक्रेट अपना नहीं रखते। फिर उसके बाद बदकिस्मती ये है कि हमें फिर बातें सुनने को मिलती हैं। हम आप अगर देखें तो 9/11 के बाद जब सारे मामलात ख़राब हुए तो उस वक्त एक उनके जनरल साहब ने बड़ा एक घटिया किस्म का बयान दिया था कि पाकिस्तानी अपनी माओ को भी बेच देते हैं पैसों के लिए, उसके ऊपर एहतजाज बहुत हुआ। ये इस तरह के दो चार घटिया किस्म के लोग जब इस किस्म की हरकतें करते हैं तो पूरी कौम को इस किस्म की बातें सुनने को मिलती है और शर्मिंदगी उठानी पड़ती है। फिर यहाँ पे विलियम बी मालम अमरीकी सफीर थे, जब वो जा रहे थे तो उन्होंने एक आर्टिकल लिखा था, उसमें भी इसी किस्म की बातें उन्होंने पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी और पॉलिटिशियंस के बारे में लिखी थी कि कितने छोटी छोटी चीज़ों के लिए वो किस हद तक गिर सकते हैं। तो इन होते चंद लोग हैं जो हमें इस तरह पूरी कौम की तजलील का बायस बनते हैं, तो इस चीज़ को रोकने की बहुत ज़रूरत है। मेरा ख्याल है बड़ा जो INGO के हवाले से पहले स्टेप लिए गए वो बहुत सही स्टेप था, उन्होंने बड़ी अच्छी कोशिश की। और मैं भट्टी साहब को मुबारक दूंगा कि आज 92 न्यूज़ अखबार की दूसरी बड़ी स्टोरी जो है वो भट्टी साहब की है, यही वाली स्टोरी जो आज छपी है, और बहुत उम्मीद है बड़ा जबरदस्त फीडबैक आपको मिलेगा। और डेफिनेटली इस हवाले से ये बात भी आती है कि क्या पीपल्स पार्टी की हुकूमत में और भी इस तरह के मामलात हुए, हुसैन हकानी, उसके बाद ये हमारे अखबार की एक्सक्लूसिव, सोहेल साहब की एक्सक्लूसिव, उसके बाद और भी अगर चीजें सामने आती हैं तो फिर क्या पीपल्स पार्टी की हुकूमत अपनी वजारत खारजा के खिलाफ जाते हुए इस तरह के काम, खिलाफ जवाब जाते हुए ये काम करती रही, क्या वाकई में पाकिस्तान की हुकूमत थी या नहीं? अगले टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे और बात करेंगे सियासतदानों की, तो सियासतदानों की करप्शन, दानों के बाहर असासों के ऊपर सवालात उठते ही रहते हैं। लेकिन इस हुकूमत ने आने से पहले यह दावा किया था कि स्विस अकाउंट्स, जितने भी स्विस बैंकों में पाकिस्तानियों के पैसे हैं वो वापस लेकर आए जाएंगे, इसहाक डार साहब ने वादा किया था कौम से। अब जैसे जैसे मुआहदे की तरफ हम बढ़ चुके हैं स्विस अकाउंट के साथ, अब कुछ और तरीकाकार सोचा जा रहा है, कुछ और तरीकाकार अपनाया जा रहा है कि किस तरीके से लोगों को बचाया जाए। सोहेल साहब, पहले भी हमने बात की थी टैक्स एमनेस्टी स्कीम की, अब तो सुना है कानून लागू नहीं होगा जो टैक्स एमनेस्टी स्कीम लेंगे। निकब एक ऐसी स्कीम लाई जा रही है जिसका आप भी और हमारे नाजरीन भी सुनकर हैरान होंगे, और उसकी क्रेडिट किसको जाएगा? जो आलमी मालियाती इदारों ने, उसके साथ जो अभी रिसेंटली स्विट्जरलैंड के साथ एक हमारा मुआहदा हुआ है कि जो पाकिस्तानी वहाँ बैरून मुल्क मुकीम हैं उनके असासे वो लिक्विड फॉर्म में हो, यानी रकम की शक्ल में हो, या फिक्स असासे हो, जायदादों की शक्ल में, उनकी मालूमात का तबादला हो सकेगा। आलमी मालियाती इदारों पर मुख्तलिफ यूनाइटेड नेशन का बहुत दबाव है कि दुनिया भर के निजाम को ट्रांसपेरेंट किया जाए। जब ये सारी एक्टिविटी हो रही है और इसहाक डार साहब ने हमें यकीन दहानी करवाई थी कि अरबों डॉलर्स बैरून मुल्क खसूसन स्विट्जरलैंड के बैंक्स में पाकिस्तानियों के मौजूद हैं और हम उन्हें पाकिस्तान लाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, इब्तदाई मुआहदा हो चुका है
और उस माहदे को हतमी मंजूरी हासिल करने के लिए समरीद वफाकी कैबिनेट को जा चुकी है, लेकिन अब हो क्या रहा है, अब करने ये जा रहे हैं। गवर्नर सिंह साहब जो कि सिंध के अंदर हम बात करते हैं को वहां अपना रोल अदा नहीं कर रहे, वहां बैठते हुए उन्होंने एक नया बिल एमनेस्टी बिल जिसका नाम है फॉरेन एसेट्स टैक्स बिल 2017 इसकी मंजूरी के लिए उन्होंने काम शुरू कर दिया, इसका ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया। और ये बिल ये है कि ऐसे पाकिस्तानी सियासतदान हुक्मरान अब बैठे हों, ये माजी के हों, ताजर और सियासतदान और उसके साथ ब्यूरोक्रेट जिनके बैरून मुल्क बैंकों में असासे मौजूद हैं, अगर उन्हें डिक्लेयर किया जाए, अगर उन्हें डिक्लेयर करते हैं तो उन्हें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में नया हिली का सामना नहीं करना पड़ेगा, ना नैब उनसे पूछ कुछ करेगा, ना एफआईए पूछ कुछ करेगी और ना ही एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कानून का उनके ऊपर इतलाक होगा। और सिर्फ 2 से 5% अदायगी करने के बाद जो बैरून मुल्क उनके जो लिक्विड फॉर्म में असासे मौजूद हैं, ये फिक्स एसेट मौजूद हैं, उनको वो लीगलाइज भी कर लेंगे और उनसे दोबारा कोई पूछताछ नहीं होगी। ठीक है। और इसके साथ साथ ये कहा गया कि जो 5 साल पुराने असासे हैं उनके ऊपर कोई पेनल्टी नहीं होगी, वो आप फ्री ऑफ कॉस्ट उनको लीगलाइज कर सकते हैं, उसके ऊपर पूछताछ नहीं होगी। जो सबसे बड़ा इसके अंदर एलिमेंट शामिल किया जा रहा है कि आपको इलेक्शन कमीशन से नाअहली का सामना नहीं करना पड़ेगा, ये बात उस तरफ निशानदेही करती है कि हमारे सियासतदान ऐसे मौजूद हैं जिनके स्विट्जरलैंड के बैंक्स में पैसे मौजूद हैं और अब हुकूमत को पता है कि कहीं वो छुपा नहीं सकते, उनको सेफ पैसे देने के लिए अब नया एमनेस्टी का कानून लाया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन के कानून का लागू ना होना ये बड़ी भी है, इसके बारे में बात करेंगे, स्टोरी को कंटिन्यू करेंगे, लेकिन अभी ब्रेक की तरफ जाना है और ब्रेक के बाद इन्हीं असासों की बात करेंगे जो काला धन सफेद करने की बातें की जा रही है। आफ्टर ब्रेक, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले स्विस बैंकों में जो पैसे हैं या बैरून मुल्क जो हमारे सियासतदानों के असासे हैं उस हवाले से बात कर रहे थे, टैक्स एमनेस्टी स्कीम दे देते हैं राहुल साहब अगर हम सियासतदानों को, बड़े बड़े लोगों को, तो फिर एक आम शहरी जो टैक्स अदा करने के, जिसके बारे में कहा जाता है टैक्स नहीं अदा कर रहे, जिसपे ऑलरेडी इतने इनडायरेक्ट टैक्सेस लगे हुए हैं कि वो वैसे ही पिसता रहता है टैक्स की चक्की में, वो फिर क्यों टैक्स देगा जब बड़े लोग नहीं दे रहे थे। बिल्कुल, ये बहुत बड़ी डिस्क्रिमिनेशन है कि आप ऐसे लोगों को, जो एक तो एक क्राइम है ये बुनियादी तौर पे, आप जो स्विस बैंकों की भी बात कर रहे हैं ना, अगर आप वहां से पैसे लेने जाएंगे ना तो उसमें सबसे जो बेसिक क्राइम उन्होंने डिफाइन किया हुआ है कि आप ये साबित करेंगे वहां पे कि टैक्स अवेड किया इस बंदे ने, उसके बाद वो आपको उसकी डिटेल देंगे, तो ये टैक्स अवेड इस किस्म का जुर्म है। तो जिन्होंने टैक्स अवेड किया है उनको आप इस तरह से अगर करेंगे तो जो लोग उनका कसूर क्या है, जो आपको रेगुलर टैक्स दे रहे हैं, इस मुल्क के साथ मोहब्बत कर रहे हैं, आप इतने सारे आप जो रेवेन्यू का हर साल 15% टारगेट बढ़ा देते हैं वो आपको मिलता है। फिर एमनेस्टी स्कीम का जो पाकिस्तान में जो तारीख है वो एक फ्लॉप तारीख है। अभी रिसेंटली आपने प्रॉपर्टी के ऊपर ये करने की कोशिश की, क्या किया आपने, मेरा ख्याल चंद अरब, पता नहीं 50-60 अरब का टारगेट था, 2-2.5 अरब आप ले सके उसमें। इस तरह से उससे पहले गाड़ियों की स्कीम आपने दी, 1% टैक्स एमनेस्टी स्कीम भी आई थी बिजनेसमैन के लिए। तो ये सारी चीजें, ये एक नाकाबे की दास्तान है पूरी ये स्कीमें जितनी भी हैं। दूसरी बात ये है कि जो ऐसे लोग जो बड़ी देखरियती से बिजनेस कर रहे हैं, सही तरीके से काम कर रहे हैं, उनके साथ बहुत बड़ी डिस्क्रिमिनेशन है। फिर इसमें एक और तीसरा जो पहलू है वो ये है कि अगर आपके मुल्क से बाहर असासे हैं तो ये एमनेस्टी स्कीम एप्लीकेबल होगी, मुल्क के अंदर जिनके असासे हैं उन पे नहीं होगी। फिर वो बाहर लेके जाएंगे, मनी लॉन्ड्रिंग करें, वट एवर, जिस तरह से करके वो बाहर लेके जाए, उस पर ये होगा। ये बहुत ही एक अजीबो गरीब किस्म के काम करने की कोशिश की जा रही है। यकीनन इसके पीछे कोई ऐसी सोच कार फरमा है, किसी को प्रोटेक्शन देनी है, किसी का तहफ्फुज़ करना, किसी के बैरून मुल्क एसेट्स को। सबसे बड़ा प्रोटेक्शन दिया जा रहा है सियासतदानों को। आज तक जो कौम ये सवाल उठाती रही है कि सियासतदान यहाँ से पाकिस्तान से पैसे लूट कर स्विट्जरलैंड के बैंक्स में लेके गए हैं, नाम भी उसमें बड़े बड़े सामने हैं, केसेस भी चले, अब उन लोगों को लाइफ टाइम क्लीन चिट देने के लिए आप ये लेके आ रहे हैं, मतलब एक वो चीज कि जिन्होंने करप्शन की, अरबों डॉलर्स लूटे, बाहर ले गए, अब उसके ऊपर 2 से 5% अदा करेंगे, रकम भी क्लीन, और माजी मुस्तकबिल में कोई क्वेश्चन नहीं करेगा कि आपने मुल्क की दौलत लूटी। जिन लोगों की रकम एस्टेब्लिश हो, जो पब्लिक ऑफिस होल्ड कर रहे थे, उनके खिलाफ तो क्रिमिनल प्रोसीडिंग होनी चाहिए। और हालांकि इससे पहले माजी के अंदर इन्हीं असासों के ऊपर सवाल उठते रहे, इसी के ऊपर एक दूसरे के ऊपर इल्जाम तराशी भी होती रही सियासतदानों की तरफ। इससे बड़ा मजाक क्या होगा। ये दो स्टोरीज हम पैरेलल डिस्कस कर रहे हैं कि एक तरफ एमनेस्टी स्कीम आप दे रहे हैं, दूसरी तरफ से अपनी खुशी से बगले बजा रहे हैं जी हम बैंकों से 200 अरब रुपए पाकिस्तानियों के वापस ले आएंगे। तो आप कैसे लेके आएंगे जब आप एमनेस्टी स्कीम दे देंगे, वो मनी वाइट हो जाएगी आपकी। दूसरा ये है कि वहां से लाने के लिए जो आप लोगों को उल्लू बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वो बुनियादी तौर पे फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स एक बनी थी लेट 90s में, ये अलकायदा की लिंकेजेस, ये सारे टेररिज्म के साथ जो फाइनेंसिंग की लिंकेजेस थी, जो राहिल शरीफ पे बड़ा एतराज होता है जब वो ये बात करते हैं कि हमने नेक्सस तोड़ना है करप्शन का और ये टेररिज्म का, तो ये तो 1999 में ये चीजें आ चुकी थी और उसका हम हिस्सा है उस टास्क फोर्स का,
उसकी ये निगरानी में हम बहुत सा काम कर चुके हैं और ये एक्ट भी बेसिकली उसी के लिए बनाया जा रहा है। सही। और इसमें जब तक आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं होगी प्रॉपर बंदे के बारे में, आप पहले यहाँ साबित करें टैक्स अवेड हुआ है, टैक्स अवेयन साबित होगी उसके बाद आप जाके वहां उनको कह सकते हैं कि ये टैक्स अवेड हुआ है, ये इसकी हमें डिटेल दे, ये इलीगल मनी यहाँ पे लेके आया है। लेकिन जब आप यहाँ पे आपका एफपीआर और आपका ओवरऑल जो इंतजाम और इंसराम है, गवर्नेंस है सारी, वो इतनी बुरी है, टैक्स कलेक्शन में आप रोते रहते हैं बैठ के कि हमारी कैपेसिटी नहीं है। ये एमनेस्टी स्कीम का भी यही है, उसमें एक आर्गुमेंट ये भी है कि एफपीआर की इतनी कैपेसिटी है इन सब लोगों से वो पैसे इकट्ठे कर सके जिनके पास। एक पॉइंट सिर्फ ऐड करूंगा, पनामा लीज केस का फैसला आने वाला है, उसके बाद कमीशन बनना है, मुतवक्के ये है सिर्फ सियासतदानी बाकी जिन लोगों के बाहर असासे मौजूद थे उसकी तहकीकात होनी है। ये कानून होने के बाद वो सब लोग जिनके वो कमीशन तहकीकात भी कर लेगा उन सबको भी क्लीन चिट मिल जाएगी जिन्होंने ऑफशोर कंपनियों में पाकिस्तानी पाकिस्तान में असासे डिक्लेयर किए बगैर वहां पर अपनी दौलत। यही बात हम करें कि इसमें यकीन को बदनीयत ही शामिल है जो ये करने की कोशिश की जा रही है। दूसरा इंटरनेशनल प्रेशर है जो आप 200 अरब लाने की कोशिश कर रहे हैं बाहर से, स्विस बैंकों से लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये बुनियादी तौर पे एक वो इवल नेक्सस जिसको कहते हैं ना, ये उस टाइप का ये सारा मामला है। आप अपने मुल्क में कुछ कर नहीं सकते, आप स्विस बैंकों से जाके पैसे लेके आएंगे। अच्छा, तो स्विस बैंकों की समरी भी जो है वो मुआहदे की तमाम चीजें समरी जो है वफाकी काबीना के हवाले से उससे मंजूरी के लिए 12 को पेश की जाएगी। अब उसका भी देखते हैं कि क्या होता है क्या नहीं होता, लेकिन इतना जरूर है कि अगर आप उन लोगों को जिनके बारे में आप खुद सियासी बयानात ऐसे देते रहे कि देखिए बाहर असासे हैं, देखिए बाहर इनकी इतनी इतनी प्रॉपर्टी है या ये फ्लैट था या वो फ्लैट था, अगर आप खुद उनको एमनेस्टी स्कीम दे देंगे तो फिर तो बात ये हो गई कि आप उनके जुर्म में पूरे पूरे साथ देने को तैयार हैं या फिर दोनों तरफ एक ही हाल है। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे, हाल की बात करते हैं तो जरा कराची के सेहत की बात कर लेते हैं। और कराची के सेहत के शोबे के बारे में तो आपको भी पता है कि सिविल अस्पताल में बिलावल साहब चले जाते हैं तो एक बच्ची बिस्मा को जान से हाथ धोना पड़ता है। अब जरा अब्बासी शहीद अस्पताल की बात करते हैं, चंद ही ऐसे अस्पताल हैं जो कि कराची के अंदर गवर्नमेंट अस्पताल बड़े अस्पताल हैं, लेकिन जरा हाल ये देखिए इमरजेंसी में शोभा हादसात में, यानी वो शोभा जहां हर वक्त 24/7 आपको फैसिलिटी मिलनी चाहिए सोहेल साहब, ना तो वो 24 आवर्स चलता है और ना ही वहाँ डॉक्टर्स हैं, यानी एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल एक ऐसा इदारा जो कि आपको सस्ता इलाज दे सके वो भी सही से काम नहीं कर रहा। अनिका, वो कैसे सही काम करेगा जब वहाँ पर सिर्फ ये एक हॉस्पिटल नहीं, कराची के दीगर भी जितने हॉस्पिटल्स हैं, पहले वहाँ पे आप फंड्स ही फ्राहम करते, बल्दिया के हमने बल्दिया उज़्मा के हमने डिस्कस किए थे कि वो 18 से 20 हॉस्पिटल्स ऐसे थे जिनके पास अगर कोई पेशेंट आ जाए फर्स्ट एड के लिए उनके पास उनको वो तबी सहूलियात फ्राहम करने के लिए भी अद्वियात नहीं थी। क्या है कि फंड्स नहीं है, उसके बाद जब फंड्स नहीं होंगे अद्वियात नहीं होंगे तो डॉक्टर्स किस लिए आएंगे, वो आते हैं वो मरीजों को रेफर कर देते कि आप प्राइवेट हॉस्पिटल में। यही हाल था अब्बासी शहीद हॉस्पिटल का, जो गंदगी का और कचरे का वहाँ ढेर लगे हुए थे और उसके बाद वहाँ पर ना डॉक्टर्स हैं ना इमरजेंसी के अंदर किसी को ट्रीट करने के लिए कोई और स्टाफ मौजूद है। अब एक्शन ये किया गया है कि वहाँ जो अब्बासी शहीद हॉस्पिटल के MS और डिप्टी MS थे उनको मुअत्तल कर दिया गया है कि यहाँ पर आपने सहूलियात सफाई का निज़ाम भी ठीक नहीं रखा हुआ और जो डॉक्टर्स अवेलेबल होने चाहिए वो अवेलेबल नहीं है और जो पेशेंट्स आते हैं इमरजेंसी में ये वैसे चेकअप के लिए उनको सहूलियात मुयसर नहीं हो रही। अच्छा, एक ये भी वसीम अख्तर साहब के आने के बाद हुआ है, क्या हर जगह मेयर जाएंगे तभी ये काम होगा, खुद से कोई चेक्स एंड बैलेंसेस नहीं। अनिका, मेयर के जाने से ये काम तो हो सकता है और ऑफ कोर्स सिंध हुकूमत को इससे पहले करना चाहिए, लेकिन उनके जाने से एक्शन तो वो कर सकते हैं, लेकिन बात वही है जब वो कहते रहते हैं ना उन्हें फंड्स मिलते हैं ना वो उनके पास वो इख्तियार है जिसके तहत तो इन इदारों को किबला ठीक कर सकें, तो फिर उनके सिर्फ एक्शन तक ही रह जाएंगे। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि कराची की जो हालत है, अब मेयर साहब भी कहाँ तक अपनी ये एक्शन लेंगे। कराची के अंदर 2 रोज पहले एक ट्रालर के ऊपर हाईवे के ऊपर ट्रालर उलट गया जिसकी वजह से ट्रैफिक ब्लॉक हुई, 24 घंटे तक ट्रैफिक है की लंबी लाइनें लगी रही और वजीर आला सिंध ने 24 घंटे बाद नोटिस लिया जब ट्रैफिक बहाल होना शुरू हो गई। उसके बाद ये सेहत की ये हालत है, तालीम की भी हमने बात की कराची में, सिंध के अंदर भी जो तालीम की हालत है, गुज़श्ता रोज वहां पर कराची के अंदर एक 1928 का एक स्कूल था तो वो लैंड माफिया ने वहां पर रातों रात वहां पर बिल्डोजर चलवाकर उसको इमारत को गिरवा दिया, इमारत गिर गई, पुलिस बाद में पहुंची और उसके बाद अब मुल्ज़िमान अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए और गुज़श्ता रोज शाम को 24 घंटे के बाद वज़ीर आला सिंध ने भी नोटिस लिया कि किसने स्कूल की इमारत गिरवाई है। जब वज़ीर आला सिंध का अपना असर रसूख इतना कमजोर होगा, मेयर के पास फंड्स नहीं होंगे तो उनके एक्शन लेने से और किसी को मुअत्तल करने से सूरत-ए-हाल बेहतर मुश्किल हो, ठीक हो मुश्किल हो ऐसा। तो वो कमीशन है सेहत सफाई पानी के लिए, ना तो सेहत दुरुस्त तरीके से काम कर रही है, सेहत का शोभा ना सफाई का शोभा ना पानी का शोभा, ये कमीशन क्या कर रहा है? कमीशन ने क्या करना है, हम बयानात के हद तक ठीक हैं, ये किसी को दहशतगर्दी की इजाज़त नहीं देंगे, कला कमा कर देंगे,
नोटिस ले लिया, ये हमें सुनने को मिलती हैं चीज़ें। ना हम निज़ाम बनाने की तरफ जाते हैं, ना हम गवर्नेंस को बेहतर करने की तरफ जाते हैं, ना हम तरजीहात के हवाले से कोई आज तक अपने आप को मुतमिन कर पाए हैं कि हमारी तरजीहात क्या होनी चाहिए। सेहत और तालीम बड़ी बुनियादी जो कहा जाता है मिलेनियम डेवलपमेंट गोल जो दिए गए यूएन की तरफ से और ओवरऑल कंट्रीज़ ने साइन भी किया उसको, उसमें भी ये बड़ी बुनियादी चीज़ें हैं, इंसानी जो ह्यूमन रिसोर्स की डेवलपमेंट जो है बुनियादी तौर पे उसके लिए। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि हम जो सरकारी हस्पतालों में लोग जा रहे हैं, पर्टिकुलरली अगर हम हस्पतालों की बात करें, वो लोग जा रहे हैं जिनके बहुत लो इनकम कैडर या मिडिल क्लास आप कह लें, लोअर मिडिल क्लास कह लें, जो पिसी हुई क्लास है, और उनको तो बिल्कुल हमारे सियासतदान के अशराफिया जितनी है वो कीड़े मकोड़ों की तरह ट्रीट करती है कि ये ठीक है बच गए ठीक है, ना बचे तब भी ठीक है, दवाई मिल गई तब भी ठीक है, डॉक्टर मिला ना मिला, और ये हमारे जो मसीहा हैं डॉक्टर वो हड़तालों से उनको फुर्सत हो तो वो लोगों की तरफ तवज्जो दे सके, वो किसी ना किसी इशू के ऊपर उनको हड़ताल शुरू हो जाती है। फिर ये लोकल बॉडीज का निज़ाम, जो मेयर साहब गए हैं वहाँ पे लोकल बॉडीज का निज़ाम हम अडॉप्ट तो कर लेते हैं दूसरे मुल्कों के सिस्टम, लेकिन उनको जब इम्प्लीमेंटेशन करने का, उसको एग्जीक्यूट करने का आता है तो हमारे पास ना वो लोग हैं जो समझे उन चीज़ों को, ना वो हमारी नीयत है, ना वो कमिटमेंट है, ना वो इंटेग्रिटी है कि हम उसको इम्प्लीमेंट कर सकें उन सारी चीज़ों को प्रॉपरली। जो वो निज़ाम है ये बहुत अच्छा निज़ाम है, इसके ग्रास रूट्स लेवल पे ये MNA या MPA का काम नहीं, सड़कें नालियाँ और अस्पतालों की दवाइयों का इंतजाम करता फिर, ये लोकल गवर्नमेंट्स जो हैं वो पूरी दुनिया में, लंदन जैसा शहर इसी गवर्नमेंट से, सादिक खान मेयर जो है वो वही चला रहे हैं लंदन पूरे को, उसकी हेल्थ की सूरत हाल हो, ट्रांसपोर्ट की सूरत हाल हो, कोई और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हो, पुलिस उनके अंडर है तो वही चलाते हैं। लेकिन हम बदकिस्मती से हम किसी और काम पे लगे होते हैं, हमने कोई मंसूबा अगर करना है अस्पतालों के लिए, अगर पैसे रिकमेंड करवाने हैं अस्पतालों के लिए, पैसे अगर लेने हैं तो हमने देखना कौन सी कंपनी है जिससे ज्यादा कमीशन मिल सकता है। ठीक है, इतना जरूर है कि लोकल गवर्नमेंट्स को प्रॉपर इख्तियार तो दिए जाए, उसके बाद फिर लोकल गवर्नमेंट्स काम कर सकती है। लेकिन ये जो सेहत का शोबा है ये शो करता है कि मुल्क कितनी तरक्की कर रहा है। चाहे आप जितनी मर्जी सड़कें बना लें, जब तक हमारे टॉप के लोग इन हस्पतालों में जाकर इलाज नहीं कराएंगे, बजाय ये कि लंदन अमेरिका और दुबई जाके कराएं, तब तक इन हस्पतालों की हालत ठीक नहीं होने वाली, इसी तरह की इसी तरह रहेगी। अगले टॉपिक की तरफ जाएंगे। और हालत तो ठीक की थी जरा सर्कुलर डेट की इस हुकूमत ने आकर, लेकिन सर्कुलर डेट फिर से आसमानों को बात करने लगा है, और ऐसे में PSO बहुत ज्यादा इससे असरअंदाज हो रहा है। PSO के असरअंदाज होने की वजह से एक आम शहरी असरअंदाज होगा, क्योंकि रमजान में मुबारक आने वाले हैं। लोड शेडिंग के हवाले से कहा जाता है लोड शेडिंग नहीं की जाएगी, लेकिन अगर PSO को पैसे ना मिले सोहेल साहब, तो लोड शेडिंग को खत्म कर सकेंगे वो या कम कर सकेंगे? अनिका, जब PSO को पैसे नहीं मिलेंगे, PSO फर्नासाइल रिलीज नहीं करेगा या इंपोर्ट नहीं कर सकेगा, पावर प्लांट्स चलेंगे नहीं, तो यकीनन फिर लोड शेडिंग के दौरान में उस हद तक कमी लाना जितना हुकूमत दावा करती है मुमकिन नहीं होगा। मसला क्या है, वही सर्कुलर डेट गर्दिशी कर्जा। खाजा आसिफ साहब की एक अपनी मंतक है कि गर्दिशी कर्जे का कोई मसला नहीं है, कुछ बुक एडजस्टमेंट होनी है, कुछ इदारों को हमने बाहमी उनकी पेमेंट्स है, हम मसला मैनेज कर लेंगे, माजी की तरह गर्दिशी कर्जे का कोई मसला नहीं है, सिचुएशन ठीक हो जाएगी। लेकिन दर हकीकत मसला बहुत गंभीर है। PSO पहले भी मुतअद्दिद मत पर लिख चुका है, और चंद रोज कबल PSO आलमी सतह के ऊपर जो उसने लेटर ऑफ क्रेडिट ओपन किए होते थे प्रोडक्ट इंपोर्ट करने के लिए, डिफॉल्ट करने जा रहा था, जिस तरीके से PSO ने डिफॉल्ट किया था January 2014 में, लेकिन हुकूमत ने इमीडिएटली उनको 20-30 रुपए जारी किए ताकि उस सूरत हाल से बचा जा सके। अब PSO ने हुकूमत को दोबारा वार्निंग की है कि जो उनका 270 अरब रुपए का जो हुकूमत ने PSO को अदायगी करनी है, जिसका PSO माल प्रोडक्ट सप्लाई कर चुका है फर्नासाइल खसूसन, वो उसको अदा किया जाए ताकि वो अपना जो समूह निज़ाम है स्मूथली कंटिन्यू कर सके। उसके साथ ये कहा गया कि रमज़ान मुबारक की आमद है, और उसके साथ जब हुकूमत स्पेशल प्लान बनाती है कि लोड शेडिंग कम करनी है खसूसन पीक आवर्स के अंदर, जब इफ्तार का टाइम होता है, उसके बाद तरावी का टाइम होता है, बिजली की तलब बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, आपको तमाम पावर प्लांट्स पूरी सलाहियत पर चलाने पड़ते हैं, भले वो इनएफिशिएंट प्लांट हो या एफिशिएंट हो। अब हुकूमत ने प्लान PSO को दे दिया कि हमें फर्नासाइल अनइंटरप्टेड चाहिए होगा। PSO ने कहा है कि अगर आपने रमजानुल मुबारक में लोड शेडिंग कम करनी है, 3 से 4 घंटों तक रखनी है, और सहर इफ्तार में लोड शेडिंग फ्री करना है इस टाइमिंग को, तो हमें 80 अरब रुपए चाहिए। ये वो 80 अरब रुपए चाहिए जो हुकूमत ने PSO को अदा करने गर्दिशी कर्जे की मद में, ताकि PSO अभी से ऑर्डर कर दे और प्रोडक्ट को स्टोर कर ले, ताकि रमजान में इस बात का फिर इशू ना आए। अगर 80 अरब रुपए अदा ना हुए या 270 अरब रुपए में से जो कि हुकूमत ने अदा करने हैं, ये रकम जारी ना की गई, तो फिर फर्नासाइल की सप्लाई मुतासिर होगी, और रमजानुल मुबारक में लोड शेडिंग कम करने का जो हुकूमत का प्लान है पूरा नहीं होगा। PSO ने हाथ खड़े कर दिए फिर उस वक्त कि हमें ये जामना दिया जाए कि आप फर्नासाइल सप्लाई नहीं कर रहे, 80 अरब रुपए चाहिए, जबकि हुकूमत की जानिब से अब ये देखा जा रहा है कि आगे
रेवेन्यू का पहले ही 120 रुपए का शॉर्ट फॉल का सामना है, वजारत खजाना के पास पैसे मौजूद नहीं है, रिकवरियां हो नहीं पा रही। अब इन्हेसार सारा इसाक डार साहब के ऊपर है कि वो सब्सिडी की मद में कितनी रकम जारी करते हैं ताकि पीएसओ ने जो रमजान के लिए एहतमाम करना है फरना साइल के अरेंजमेंट का वो हो सके, वो हो सके। अच्छा राव साहब, अगर यही प्राइवेट अदारा होता या किसी अपने ही सियासतदान की कोई कंपनी होती तो ये इस नहज तक ना पहुंचता कि इसका जो देने वाली रकम है या लेने वाली रकम जो है 270 अरब तक पहुंचती। ये रकम इस लेवल तक पहुंची, इसके पीछे भी तो किसी की गलती होगी। अब 80 अरब रुपए मांग रहे हैं 270 अरब में से, ये किसकी नाअहली? नाअहली हुकूमत की है 100%। हम तो सुनते थे ये फिगर फजिंग या अदाद की जो हेरा फेरी या जादूगरी जो कहते थे अदाद और शुमार की, तो सिर्फ वजारत खजाना करती है। अब उस दिन मैं ख्वाजा आसिफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन के मुझे शक पड़ रहा था, लेकिन अब ये सारे फिगर्स देख के मुझे अंदाज़ा हो रहा है कि कितना बड़ी फिगर फजिंग हो रही है। उन्होंने कहा 65 अरब आउटस्टैंडिंग है पीएसओ के। अब पीएसओ की जब आप ये रिपोर्ट पढ़ते हैं जो उन्होंने लेटर लिखा है, भट्टी साहब ने जो डिस्क्लोज किया है सारा, उसमें वो पीएसओ कह रहा है कि आपने जो पैसे देने हैं आईपीपीज के या पावर प्रोड्यूसर्स के, उनको देने हैं, वो तो आप हमारे खाते में एडजस्ट कर रहे हैं जो हमने उनसे लेने हैं। तो ये हेजिंग जो कर रहे हैं आप इस तरह से करके, ये तो हमारा बेड़ा गर्क करके रख दिया आपने। उसमें जितने भी आप कम कर ले 270 में से, कम अज कम 225 अरब रुपया जो है वो गवर्नमेंट ने पे करना है, चाहे सर्कुलर डेट की सूरत में वो आईपीपीज को पे करे सही, या पीएसओ की एडजस्टमेंट अगर करती है तो फिर पीएसओ को पे करे वापस। तो ये बुनियादी तौर पे एक घन चक्कर बनाया हुआ है इन्होंने, बेवकूफ बनाते हैं लोगों को बैठ के। यहाँ पे देखने की बात यह कि इतना आप पावर सेक्टर से अगर आप बिजली दे रहे हैं लोगों को, अब तो आप कहते हैं कि चोरी वाले इलाकों में आपने बिजली बंद की हुई है, तो इसका मतलब है जो आप बिल कर रहे हैं वो आपको और कुछ नहीं तो 80% तो मिल रहा होगा, 20% अब पिलफरेज या चोरी की शक्ल में कर रहे थे। सही। वो पैसे जाते कहाँ हैं? आप आईपीएस को पे नहीं कर रहे, आप पीएसओ को पे नहीं कर रहे, आप हेजिंग करके उनका पैसा घुमा रहे हैं, वो टोपी घुमाना जिसको कहते हैं वो आप टोपी घुमाए जा रहे हैं, तो ये पैसे कहाँ जा रहे हैं? और इसका भी तो कोई हिसाब किताब होना चाहिए। किया गया और बड़ी एडवर्टाइजमेंट की गई करोड़ों रुपए की कि हमने पावर सेक्टर की सूरत हाल बेहतर बनाई है, खसारे को मुनाफे में बदला है और 166 अरब रुपए की हमने बचत की है। अब वो पता नहीं 166 अरब रुपए कहां गए, मिल नहीं रहे। इतनी बेहतर बना दी है सूरत हाल कि आईपीपीज अलहदा से जाना चाह रहे हैं, सॉवरेन गारंटी इन्वोक करना चाह रहे हैं, पीएसओ अलहदा से रो रहा है कि हमारे पैसे दे दो भाई खुदा के लिए। तो ये कौन खा रहा है पैसे बुनियादी तौर पर? ये बाद में पता चले एक और पनामा केस आ गया तो फिर मेरा। अच्छा, एक ही स्टोरी में दो वादों की बेवफाई नजर आ रही है राव साहब, अगर देखें तो। यानी एक वादा ये किया गया था कि लोड शेडिंग खत्म हो जाएगी, दूसरा वादा ये किया गया था कि सर्कुलर डेट जो है इसको नलिफाई खत्म कर दिया जाएगा, सर्कुलर डेट नहीं रहेगा। ये दोनों वादों की बेवफाई हो गई तो हुकूमत ने जो दो बेसिक बड़े बड़े वादे किए थे वो पूरे ना हुए तो हुकूमत की कारकर्दगी गई किधर? ये आपके सामने, यही हमने पहले भी बात की थी कि आप 2018 के इलेक्शन में बड़ी जोर शोर से जाना चाह रहे थे, 2013 के इलेक्शन में आपने इसी नारे पे जीता था कि जी हम सर्कुलर डेट उड़ा देंगे, और पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट को आप सुबह शाम गालियां देते थे बैठ के, एहतजाज करते थे उनके खिलाफ, और उसके बाद ये आपने कहा कि हम खत्म कर देंगे सारा कुछ जितनी लोड शेडिंग है, 2018 में रोशन हो जाएगा पाकिस्तान। तो ये इस तरह से रोशन करने जा रहे हैं, आप तो मजीद अंधेरों में धकेल दिया आपने। अगर आईपीपीज आपकी सॉवरेन गारंटी इन्वोक कर लेती है और इधर से पीएसओ डिफॉल्ट कर जाता है, आप यहाँ पे एनर्जी सेक्टर तो अपनी जगह पे, ये बिजली का सेक्टर तो अपनी जगह पे, आपको गाड़ियों के लिए पेट्रोल और वो ढूंढना मुश्किल हो जाएगा। ये हुआ था, मेन इंपोर्टर है। सही है, ठीक है, अगले टॉपिक की तरफ चलेंगे, लेकिन इतना जरूर है कि ये बहुत बड़ा एक अलमिया है हमारे मुल्क का कि दो वादे, 6 महीने हमने इंतजार किया, साल इंतजार किया, 1.5 साल इंतजार किया, 2 साल किया, 4 साल गुजर गए, 1 साल रह गया हुकूमत को, लेकिन उसके बावजूद भी लोड शेडिंग भी खत्म नहीं हो पाई और ये जो तमाम सर्कुलर डेट है इसको भी खत्म नहीं कर पाई हुकूमत। अगले टॉपिक की तरफ चलेंगे और इलेक्शंस की बात कर रहे हैं तो जरा मकबूजा कश्मीर के इलेक्शंस की तरफ चलते हैं, वो इलेक्शंस जो कि सिर्फ और सिर्फ दिखावे के इलेक्शंस हैं, जिसके अंदर कश्मीरी पार्ट नहीं ले रहे, वो इलेक्शंस जो कि एक ऐसे इलाके में करवाए जा रहे हैं जहां कंटिन्यूस पैलेट गन्स का इस्तेमाल है, जहां कंटिन्यूस ह्यूमन राइट्स वायलेशन चल रही है। सोहेल साहब, ये किस किस्म की ड्रामेबाजी है? यानी एक जगह पर आप उन्हीं लोगों के ऊपर छर्रे बरसा रहे हैं, उनको अंधा कर रहे हैं, उनको जख्मी कर रहे हैं और कोई इंसानियत नाम की कोई चीज नहीं है, दूसरी तरफ आप इलेक्शन करा के दिखा रहे हैं हम तो बड़ी जमहूरियत। देखिए अनिका, भारतीय सरकार ने मकबूजा कश्मीर में ज़मीनी इंतखाब कराने की कोशिश की गई और दुनिया को भी उन्होंने उसका एक पिक्चर दिखाने की कोशिश की, लेकिन पता ये चला कि वहाँ पर तमाम तर उनके हथकंडों के बावजूद, फोर्सेस का भरपूर इस्तेमाल करने के बावजूद टर्नआउट जो था वो 5% से ज़्यादा नहीं रहा। दूसरे अल्फाज के अंदर कश्मीरियों ने इस ज़मीनी इंतखाब को मुस्तरद किया, बड़े
खुले तरीके के साथ, लेकिन दूसरी तरफ भारत जो पहले भुखलाहट का शिकार है और उसके मजालिम जिस तरीके से दुनिया के सामने आ चुके हैं, उन्होंने वहां पर गुज़श्ते रोज़ ज़ुल्म और बर्बरियत की दोबारा एक नई तारीख रकम की। और जो मीडिया में रिपोर्ट हुए, तकरीबन 8 कश्मीरियों को, 79 कश्मीरियों को शहीद कर दिया गया है। भारतीय फौज की गोलाबारी और आंसू गैस के बावजूद कश्मीरियों ने वहां पर भरपूर एहतजाज किया। उन्होंने दुनिया भर को यह पैगाम दिया है कि वो भारतीय तसल्लत को नहीं मानते, वो हक खुद इरादियत पर यकीन रखते हैं। दुनिया को तवज्जो देनी होगी। पाकिस्तान ने भी भारतीय इकदाम की इसकी भरपूर मजम्मत की है। अब दुनिया को भी चाहिए, देखना चाहिए अक़वाम मुत्तहिदा को भी और दीगर ममालिक को भी, कि भारत ने पहले जो वहां पर गुज़श्ता चंद माह के दौरान जो जिस तरीके से जुल्म मजालिम किए, जिस तरीके से वहां पर बैलेट गन्स का इस्तेमाल किया गया, लोग अपनी बिनाई से महरूम हुए, उनके तमाम तर मजालिम के बावजूद कश्मीरियों ने गुज़श्ता रोज भी इन इंतखाबात का बायकॉट किया, इसके बावजूद के वहां पर फोर्सेस का भरपूर इस्तेमाल किया गया। सही, ठीक है राव साहब, आपका कमेंट। मुझे जो पाकिस्तान की तश्कील 1947 में हुई, जिस पे हमारे कुछ सख्त दिल लोग कह रहे हैं या जिनको समझ नहीं आती इन चीज़ों की, वो भी कहते थे कि ये ठीक नहीं हुआ। ये इंडिया ने हर आए दिन ये जस्टिफाई किया है कि ये बिल्कुल ठीक हुआ था। और वहाँ पर कोई भी ऐसी कम्यूनिटी जो उनके अपने हिंदू और खासतौर पर उसमें भी बहुत आला जात के लोग हैं, वो वहाँ पे उसका सरवाइव करना बहुत मुश्किल है, जिस किस्म के जुल्मों से निभाए जाते हैं वहाँ पे। इंडिया के अंदर कश्मीर को तो वो वैसे ही एक दुश्मन इलाका तसव्वुर करके वहाँ पे जुल्मों से की इंतहा की हुई उन्होंने हमेशा से, किसी ना किसी बहाने से वहाँ करते रहते हैं। वो ये वो बुनियादी चीज़ है जिसकी वजह से आज तक भारत जो है वो कश्मीरियों के दिल नहीं जीत पाया, क्योंकि उनको पता है कि यहाँ पे अकलियतों के साथ क्या सलूक होता है। अगर वहाँ पे उन्होंने अपने अकलियतों के साथ उनको अपना शहरी समझा होता, उनको अपना हिस्सा समझा होता, तो शायद कश्मीरी वहाँ पे इतनी शद्दोमद के साथ तहरीक ना चला रहे होते। अभी एक ऐसी इंतफादा जिसको हम कहते हैं, ये वो तहरीक बनी हुई है, बड़े अरसे से बनी हुई है। को कभी हम पे इल्ज़ाम लगाते हैं, कोई टेररिज्म का वाकया करके, कोई कनकॉक करके, कभी हमें उसके मोतरेज होते हैं कि पाकिस्तान इंटरफेयर कर रहा है, दहशतगर्दी करा रहा है। ये वो बुनियादी चीज़ है जो भारत का, ये तो वो चीज़ है जो एक्सपोज्ड है। अगर दूसरे इलाकों में आप जाएं इनके, जहाँ पे इस किस्म की तहरीकें चल रही हैं, बहुत से इलाके हैं जहाँ पे इस किस्म की तहरीकें चल रही हैं, तो वहाँ पे भी इसी किस्म का जुल्म और सितम ढाया जा रहा है। 60 से ऊपर आजादी की तहरीकों के बारे में बात किया जाता है कि इंडिया के अंदर चल रही है। बिल्कुल इतना तो है राव साहब, बहुत शुक्रिया। सुहेल साहब बहुत शुक्रिया। लेकिन इतना तो जरूर है कि एक ऐसा मुल्क जहाँ गाय को लेकर जाने के ऊपर एक मुसलमान ड्राइवर को मार दिया जाए, एक ऐसा मुल्क जहाँ कश्मीर के अंदर घर के अंदर बच्चे सुकून से सो ना सके, जहाँ बूढ़े बड़े और छोटे का औरत मर्द की तमीज ना हो, तो फिर वहां से क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है। उसके बाद फिर ये कहना कि हम इलेक्शन करा रहे हैं और बहुत बड़ी जमहूरियत है, तो सरासर मजाक है। हमारे आज के शो से इतना, हमें फीडबैक जरूर दीजिएगा। बाखबर सुख के नाम से फेसबुक ट्विटर दोनों पर मौजूद है। अपना बहुत ख्याल रखिए, पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए दुआगो रहिएगा। अल्लाह हाफिज़। नासिर।